ਦੇਸੀ ਕਲੋਸ ਲੁੱਕ ਸਟਾਰਟ ਸਭ ਦਾ ਫਿਰ ਤੋਂ ਸਵਾਗਤ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਸਾਡੀ ਗੱਲਬਾਤ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਹੋਣ ਲੱਗੀ ਹੈ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਐਪੀਸੋਡ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਹਿਡਨ ਜੈਮਸ ਨੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਹੀਲਰਸ ਨੂੰ ਲੱਭ ਕੇ ਲਿਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਐਕਸਟਰਨਲੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸੁਣਨ ਲੱਗੀਏ ਅਤੇ ਇੰਟਰਨਲੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬੈਟਰ ਕਰ ਸਕੀਏ ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਣ ਲੱਗੀ ਹੈ ਉਹ ਹੋਣੀ ਹੈ ਹਿੰਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਟ ਬਿਫੋਰ ਆਈ ਸਟਾਰਟ ਮਾਈ ਟਾਕ ਆਈ ਸ਼ਾਊਟ ਆਊਟ ਟੂ ਸਰੀ ਹੋਂਡਾ ਫਾਰ ਸਪੋਂਸਰਿੰਗ ਦਿਸ ਸ਼ੋ ਸਟੂਡੀਓ ਮੇਂ ਆਜ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਹੈ ਸ਼ਬਨਮ ਸ਼ਬਨਮ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਆ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਹੀਲਿੰਗ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਬਾਤ ਕਰਤੇ ਹੋਏ ਟੈਰੋ ਕਾਰਡਸ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਜਾਂ ਬਾਕ ਰੈਮਡੀਜ਼ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਔਰ ਜਾਣੇ ਕਿਆ ਕਿਆ ਅਭੀ ਔਰ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਲੈ ਕੇ ਆਏਂਗੇ ਹਮਾਰੇ ਲੀਏ ਲੇਕਿਨ ਆਜ ਹਮ ਉਨਸੇ ਬਾਤ ਕਰੇਂਗੇ ਕੈਂਡਲ ਥੈਰੇਪੀ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਤੋ ਜੁੜੇ ਰਹੀਏ ਬਣੇ ਰਹੀਏ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਆਖਿਰ ਤੱਕ ਵੈਲਕਮ ਸ਼ਬਨਮ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸ਼ਾਦੀ ਕੈਸੇ ਹੋ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹਾਂ ਆਪ ਕੈਸੇ ਹੋ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਆਜ ਇਤਨੀ ਸਾਰੀ ਕੈਂਡਲਸ ਲਗਾਈ ਆਪਨੇ ਔਰ ਵੋ ਵੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਡਿਫਰੈਂਟ ਕਲਰਸ ਕੀ ਜਬ ਆਪਨੇ ਕੈਂਡਲਸ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਬੋਲਾ ਕਿ ਹਮ ਲੋਗ ਇਸਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਬਾਤ ਕਰੇ ਤੋ ਤਬ ਤੱਕ ਮੁਝੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਥਾ ਮੁਝੇ ਪਤਾ ਥਾ ਕਿ ਜੈਸੇ ਬਾਕ ਰੈਮਿਡੀ ਮੈਨੇ ਆਪਸੇ ਸਿੱਖੀ ਔਰ ਅਬ ਆਜ ਮੈਂ ਕੈਂਡਲਸ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਬਾਤ ਕਰੂੰਗੀ ਔਰ ਜ਼ਰੂਰ ਹਮਾਰੇ ਜੋ ਦਰਸ਼ਕ ਹੈ ਵੋ ਵੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਜਾਣਨੇ ਕੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਉਤਸੁਕ ਹੋਣਗੇ ਕਿ ਭਈ ਕੈਂਡਲ ਥੈਰੇਪੀ ਕਿਆ ਹੋਤੀ ਹੈ ਕੈਂਡਲਸ ਸੇ ਵੀ ਹਮ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਤੋ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਜਬ ਬਹੁਤ ਅੰਧੇਰਾ ਹੋ ਜਾਏ ਜੈਸੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕੇ ਟਾਈਮ ਮੇਂ ਹਮ ਕਿਤਨੀ ਮੁਸੀਬਤੋਂ ਕੇ ਸਾਥ ਲੜ ਰਹੇ ਹੈ ਤੋ ਵੈਨ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਡਾਰਕਨੈਸ ਇਟਸ ਆਲਵੇਜ਼ ਬੈਟਰ ਟੂ ਲਾਈਟ ਅ ਕੈਂਡਲ ਸ਼ਬਨਮ ਮੁਝੇ ਇਤਨਾ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਬ ਕੋਈ ਵੀ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਸ਼ਨ ਹੋ ਦੀਵਾਲੀ ਹੋ ਜਾਏ ਜਾਂ ਈਦ ਹੋ ਜਾਏ ਜਾਂ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਹੋ ਜਾਏ ਹਮ ਕੈਂਡਲਸ ਜਾਂ ਲਾਈਟਸ ਬਿਕੋਜ਼ ਵੀ ਬ੍ਰਿੰਗ ਦ ਫਾਇਰ ਐਲੀਮੈਂਟ ਇਨ ਤੋ ਉਹ ਤਾਂ ਮੁਝੇ ਸੈਂਸ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਆ ਹੈ ਤੋ ਲੇਕਿਨ ਆਪ ਹਮੇਂ ਇਹ ਬਤਾਈਏ ਕਿ ਕੈਂਡਲ ਥੈਰੇਪੀ ਕਿਆ ਹੈ ਤੋ ਕੈਂਡਲਸ ਕੋ ਹਮ ਹੀਲਿੰਗ ਮੋਡੈਲਿਟੀ ਮੇਂ ਇਸਲੀਏ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਇੱਕ ਤੋ ਯੇ ਇਸਮੇਂ ਇਹ ਬਹੁਤ ਪਾਵਰਫੁਲ ਹੋਤੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸਮੇਂ ਫਾਇਰ ਐਲੀਮੈਂਟ ਹੈ ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਚੀਜ਼ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਹਮ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਆਜ ਕੇ ਸ਼ੋਅ ਮੇਂ ਇਸਲੀਏ ਬਿਕੋਜ਼ ਦ ਟਾਈਮ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਸਟ੍ਰੈਸਫੁਲ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਹਮਾਰੇ ਇਰਦ ਗਿਰਦ ਹੋ ਰਹਾ ਹੈ ਹਮ ਹੀਲਿੰਗ ਕੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਫਨ ਕਰਨਾ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹਤੇ ਹੈ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਉਸ ਕੋ ਮੂਡ ਕੋ ਅਪਲਿਫਟ ਕਰ ਸਕਤੇ ਹੈ ਸੋ ਇਸਕੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਹਮ ਇਸਕੋ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ੋਂ ਕੇ ਲਈ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਆ ਜਾਤਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਸਬਸੇ ਬੜੀ ਚੀਜ਼ ਹਮ ਇਹ ਭੁੱਲ ਜਾਤੇ ਹੈ ਕਿ ਇਤਨੀ ਪਾਵਰਫੁਲ ਹੈ ਕਿ ਹਮ ਬੜੀ ਬੜੀ ਚੀਜ਼ੋਂ ਕੋ ਬਾਹਰ ਢੂੰਢ ਰਹੇ ਹੋਤੇ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੀਫੈਸਟੇਸ਼ਨ ਕੇ ਲੀਏ ਜਾਂ ਪ੍ਰੇਅਰਸ ਕੇ ਲੀਏ ਹਮ ਬਹੁਤ ਪੈਸੇ ਸਪੈਂਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋਤੇ ਹੈ ਪਰ ਵੋ ਚੀਜ਼ੇ ਹਮਾਰੇ ਘਰ ਮੇਂ ਹੀ ਮੌਜੂਦ ਹੋਤੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਈਜ਼ੀ ਔਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਸਤੇ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਹਮ ਉਨਕੋ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਤੇ ਹੈ ਤੋ ਕੈਂਡਲ ਕੇ ਜ਼ਰੀਏ ਹਮ ਮੈਨੀਫੈਸਟੇਸ਼ਨ ਅਗਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੇ ਸੋ ਹੀਲਿੰਗ ਕੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਹੀਲਿੰਗ ਮੋਡੈਲਿਟੀ ਮੇਂ ਆ ਜਾਤਾ ਹੈ ਕਿ ਯਾ ਤੋ ਇਸਮੇਂ ਇਸਮੇਂ ਕਾਮਿੰਗ ਇਫੈਕਟ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਔਰ ਜੋ ਫਾਇਰ ਐਲੀਮੈਂਟ ਹੋਤਾ ਹੈ ਜਬ ਹਮ ਉਸਕੋ ਇਸਤੇਮਾਲ ਉਸਕਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਚਾਹੇ ਵੋ ਦੀਆ ਹੈ ਯਾ ਫਾਇਰ ਹੈ ਇਨ ਐਨੀ ਸੈਂਸ ਲਾਈਟ ਬਲਬਸ ਵੀ ਹੋ ਸਕਤੇ ਹੈ ਤੋ ਯੇ ਜੈਸੇ ਐਂਟੈਨਾ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਾਮ ਕਰਤੇ ਹੈ ਹਮ ਯੂਨੀਵਰਸ ਕੋ ਸਿਗਨਲ ਭੇਜ ਰਹੇ ਹੋਤੇ ਹੈ ਜੈਸੇ ਹਮ ਮੁਸੀਬਤ ਮੇਂ ਹੋਤੇ ਹੈ ਕਹੀਂ ਸਟਕ ਹੋ ਜਾਤੇ ਤੋ ਹਮ ਫਾਇਰ ਕੋ ਕਿਉਂ ਯੂਜ਼ ਕੀਆ ਜਾਤਾ ਹੈ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਮੇਂ ਕਿਉਂਕਿ ਹਮ ਸਿਗਨਲ ਭੇਜ ਰਹੇ ਹੋਤੇ ਹੈ ਆਊਟਰ ਵਰਲਡ ਕੋ ਮਦਦ ਢੂੰਢ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੋ ਹਮ ਫਾਇਰ ਕੋ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਦਿਖਾਤੇ ਹੈ ਤੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਹਮ ਮਦਦ ਹਾਸਿਲ ਕਰਤੇ ਹੈ ਤੋ ਕੈਂਡਲ ਕੇ ਸਾਥ ਵੀ ਇਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਹਮ ਯੂਨੀਵਰਸ ਕੋ ਸਿਗਨਲ ਭੇਜ ਰਹੇ ਹੋਤੇ ਹੈ ਇਸਕੇ ਜ਼ਰੀਏ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਅ ਵੈਰੀ ਪਾਵਰਫੁਲ ਟੂਲ Interesting, very, very interesting. So, candle therapy ke sath aap keh rahe ho ki hum manifestation kar sakte hain ya hum universe ke sath connect kar rahe hain we ki hum problem mein hain ya hum imbalanced hain unbalanced hain unaligned hain to Shabnam jaise kuch candles jo hum jab jaate hain kisi bhi market mein ya kisi acche se store mein to humko different colors ki milti hain aur usme essential oils bhi hote hain unki smell bahut achhi hoti hai infused hote hain na to aap ye candles aap khud banate ho kaise karte ho kya hai ya aap ready made store se leke aate ho candle aap khud bhi bana sakte hain lekin hum candle ko jab kisi wajah ke liye istemal kar rahe hote hain to hum unko infuse karke karte hain either hum usko oil essential oil ke zariye herbs ke zariye ਜਾਂ ਹਮ ਉਸਕੇ ਉੱਪਰ ਪ੍ਰੇਅਰਸ ਵੀ ਕਰ ਸਕਤੇ ਹੈ ਤੋ ਉਸਮੇ ਹਮ ਐਸੀ ਇੰਟੈਂਸ਼ਨਸ ਡਾਲ ਦੇਤੇ ਹੈ ਔਰ ਜਬ ਹਮ ਉਸਕੋ ਜਲਾਤੇ ਹੈ ਤੋ
वो यूनिवर्स के साथ वो कनेक्शन बनाते हैं हमारे अच्छा, लिए। आप ये कह रहे हो जिसे मैं समझ रही हूँ कि जैसे अगर आपने कोई कैंडल बनाई, जैसे लेट्स से ये कैंडल है, तो आप जब कोई मैं आपके पास प्रॉब्लम लेके आई, ठीक है, तो मुझे शबनम रात को नींद नहीं आती या मुझे नाइट मेयर्स आते हैं, डर लगता है, तो आप फिर कैसे हेल्प करोगे? आप कैंडल बनाओगे, उसमें इन्फ्यूज करोगे इंटेंशन? हाँ जी, इंटेंशन इस तरह, अगर जब अगर आपको रात को नींद नहीं आ रही है तो उसकी मेन वजह तो यही है कि आपको कोई हेल्थ इश्यू है जो हमें पहले डायग्नोस करना पड़ेगा। अगर उससे पहले कि अगर हमें कोई हल मिल जाए, ये बहुत ज्यादा इसका कामिंग इफेक्ट होता है, आप कैंडल को इस इंटेंशन के साथ जलाएं कि आपको नींद आ जाए। अच्छा, इंटेंशन के साथ जलाएं? हाँ जी, ठीक है, उस इंटेंशन के साथ। और हम बाज़ दफ़ा वैसे कलर्स भी यूज़ कर सकते हैं, कलर कैंडल्स होती हैं उसको भी यूज़ कर सकते हैं। देयर सर्टेन चाक्रास जो होते हैं वो अलाइन नहीं होते, इसीलिए भी हमें नींद नहीं आती, तो हम उस कलर का चाक्रा जो है उस कलर के चाक्रा कैंडल को यूज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे पिंक कलर है, येलो कलर है, ऑरेंज कलर, कितने डिफरेंट, ग्रीन, ब्लू, तो ये सब की एक वजह होती है कि हम किस किस कैंडल किस कलर को किस रीजन के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। तो हम उस कैंडल को लाइट करेंगे उस इंटेंशन के साथ, सो दैट मींस आई एम सेंडिंग द सिग्नल टू यूनिवर्स, सो आपकी वो मुश्किल हल हो जाती है। तो फिर जैसे मैंने आपका कहा कि मुझे कोई प्रॉब्लम है, मैं आपके पास आई, आपने मुझे कहा कि भाई इस कोई टाइम भी है, स्पेसिफिक टाइम भी आप बताओगे कि और किस जगह पे रखनी है, क्या बोलना है, ये सब आप बताओगे? मैं आपको सब बताऊंगी कि इसका इस्तेमाल कैसे करना है, और इसके लिए मुझे आपकी देखना पड़ेगा कि आपकी कौन सी प्रॉब्लम है, उसको डायग्नोज करेंगे और उस हिसाब से हम बताएंगे कि कौन सी कैंडल आपके लिए मुनासिब है। उस हिसाब से हम आपको टाइम भी बताएंगे और उसके हिसाब से हम आपको कलर भी बताएंगे। इंटरेस्टिंग। हाँ जी, तो ये इसलिए कि बाज़ दफ़ा हमें कनेक्शन करना होता है यूनिवर्स से, और दूसरी चीज़ ये है कि एक कैंडल इसलिए भी इस्तेमाल की जाती है कि हम इसके ज़रिए स्पिरिट से भी कनेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि स्पिरिट्स आल्सो लुकिंग फॉर लाइट। स्पिरिट्स मींस जो हमारे पास सोर्स ऑफ, हाँ जी, और आल्सो जो हमारे लव्ड वंस होते हैं, जो पास ऑन हो चुके होते हैं, क्योंकि वो भी हमारे इर्द गिर्द होते हैं और वो भी लाइट ढूंढ रहे होते हैं कि किस तरह से उस लाइट के जरिए वो हमसे कनेक्ट करें। तो उस रीजन के लिए भी हम लोग कैंडल्स जलाते हैं, जैसे कि ये कैंडल्स बाज़फ़ा चर्चेज में भी जलाई जाती हैं, डिफरेंट रिलीजन्स, सो रिलीजन्स में भी इसीलिए इस्तेमाल की जाती हैं कि इसके ज़रिए हम कनेक्शन बनाते हैं आउटर सोर्सेज के साथ। तो इसलिए हम कैंडल को जलाया जाता है कि हम कनेक्ट करें अपने स्पिरिट्स के साथ, अपने एंजल्स के साथ। तो इसकी बहुत सारी रीज़न है, एक बहुत बड़ी नॉलेज है इस कैंडल से जो जुड़ी हुई है। तो अगर आप हीलिंग ढूंढ रहे हैं तो एक बहुत ही इजी और फन तरीका है कैंडल के जरिए करने का। मेरे दिमाग में क्वेश्चन आ रहा है कि लेट्स से कि मुझे अपना बिजनेस बेटर करना है या अपना फाइनेंशियल सिचुएशन ठीक करनी है, ठीक है, तो फिर मैं क्या करूंगी? मैं कैंडल्स दिन में जलाऊंगी, इंटेंशन डालूंगी और मेडिटेशन करूंगी कि बस कैंडल जला के भूलें? आपको मेडिटेशन करनी पड़ेगी और अपनी इंटेंशंस को बहुत ज्यादा जो है वो स्ट्रेट फॉरवर्ड रखना है। अच्छा, तो उसको किसी और चीज के साथ मिक्स नहीं करना। जैसे मेरी इंटेंशन है कि मुझे, मैं फुल मून को यूज करने वाली हूँ, ये फुल मून कैंडल है, तो उसको फुल मून के दिन ही यूज करूंगी। अच्छा। और उसके ऊपर मैंने अपनी इंटेंशंस को बिल्कुल क्लियर करके अब पेपर पे लिख के या अपने मन में ही उसको मैंने क्लियर कर लिया कि ये मुझे चाहिए। तो बिकॉज फुल मून जो होता है वो बहुत पावरफुल दिन होता है। सो आई वाज गोइंग टू कम टू दैट क्वेश्चन कि अभी जैसे फुल मून हुआ था, पिंक मून था कहते हैं कि बहुत ही इंपैक्टफुल मून था, तो फिर फुल मून वाले दिन ही आप कुछ सर्टेन रिचुअल्स होते हैं जो आप करोगे, तो उसके लिए आप स्पेसिफिक, अगर लेट्स से कोई आपके साथ कनेक्ट करना चाहता है, पहले तो आप अपना फोन नंबर दे दो सबसे पहले। 604-377-4676 If you have any questions, you can contact me at this number. So going back to the question, Shelly, जैसे आपने कहा कि हम लूनर साइकिल के साथ कैसे, हाँ जी, हम कैसे करते हैं, तो इसीलिए मैं आपको ये बता रही हूँ कि ये कैंडल्स जो मेरे लिए बनाई जाती हैं सर्टन इस्तेमाल के लिए, वो पहले से इन्फ्यूज हुई हुई हैं। तो आपके लिए कौन बनाता है? तो
आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, कैंडल्स की कंपनी है आद्रिस के नाम से, तो वो ये कैंडल बनाते हैं, आपकी किसी किस्म की भी नीड्स हैं उसके हिसाब से इन्फ्यूज करके बना देते हैं, सो आपको बहुत ज्यादा काम नहीं करना पड़ता और ये स्मेल भी बहुत अच्छा करते हैं। या मैंने देखा इसका बहुत, इसमें एरोमेटिक स्मेल है, सो स्पेसिफिक ऑयल्स डाले हुए हैं, और मतलब कि देखा जाए तो एकदम से वो बिल्कुल कमर्शियलाइज नहीं है, आपको लग रहा है कि इनको ध्यान से हैंडमेड कैंडल्स हैं, यू नो, इनका कुछ ना कुछ डेफिनेटली वेरी सूदिंग आल्सो, द स्मेल इज वेरी गुड, और ये इसके इफेक्ट बहुत ज्यादा होते हैं, और मैंने इसको एक्सपीरियंस भी किया है, जैसे आपको अगर आपकी कोई इंटेंशन है, आप कोई चीज मैनिफेस्ट करना चाहते हो, बाज दफा ये बहुत क्विकली मैनिफेस्ट होता है। अच्छा, ये डिपेंड करता है कि आप कितने अलाइन हैं, आपकी इंटेंशंस कितनी क्लियर हैं, और बहुत क्विकली मैनिफेस्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ से कैंडल लेके जाने वाली हूँ और मैं आपको नेक्स्ट टाइम बताऊंगी जब शबनम आएंगी कि मेरी मैनिफेस्टेशन हुई कि नहीं हुई, मेरी इच्छा पूरी हुई कि नहीं हुई, पर इच्छा कोई भी कर सकते हैं, इच्छा कुछ भी आप कर सकते हैं, एज लॉन्ग एज कि आप बहुत क्लियर हैं अपनी इच्छा के साथ, और हार्मफुल नहीं होनी चाहिए, गलत इच्छा नहीं, मेरे को वो बंदा पसंद नहीं है, वो मर जाए, ऐसी वाली इच्छा नहीं, ऐसी इच्छा को हम पूरा भी नहीं करते हैं तो कोई ऐसी चीज इस्तेमाल नहीं करेंगे कि जो किसी के लिए हार्मफुल हो, इट्स अ बैड कर्मा किसी के लिए भी, तो हम हमेशा अच्छी इंटेंशंस रखते हैं, सो जो व्हाट वी गिव आउट इज वी गेट बैक, राइट, मतलब कि कर्मा, कर्मा का ध्यान रखना पड़ता है, बिल्कुल, जब हम किसी चीज को यूनिवर्स से हम मांग रहे हैं तो हमारी इंटेंशन क्लियर है, तो हमारी इंटेंशन साफ है, तो ऑफकोर्स यूनिवर्स विल रिस्पॉन्ड, बेसिकली आई थिंक जो मैं समझ रही हूँ कि एक आपका फोकसिंग टूल बन गया, फोकसिंग रिचुअल्स इम्पोर्टेंट होते हैं, बहुत इम्पोर्टेंट होते हैं, लेकिन हम उन लोगों को, उन चीजों को इतनी अहमियत नहीं देते हैं, इसीलिए मेरा ये काम है, इसीलिए तो मैं हीलिंग में हूँ, कि हमारे इर्द गिर्द बहुत चीजें आसानी से हम अचीव कर सकते हैं, जिनके लिए हम बहुत भाग दौड़ बाहर कर रहे होते हैं, इतना पैसा लगा देते हैं हम हीलर्स के पास जा रहे हैं, हम ये बाय करें वो बाय करें, कि खरीदने में शॉपिंग करने में लगे हुए हैं कि ये चीज हमें सुकून देगी, लेकिन हम उन चीजों में सुकून ढूंढते हैं जिसमें बहुत टेम्परेरी किस्म का सुकून होता है। शबनम, आपको नहीं लगता कि ऐसा होता है कि हम जब किसी के पास जाते हैं कि उनके पास कोई जादू की छड़ी होगी और वो ऐसे से घुमाएंगे एंड आपका सारा कुछ ठीक हो जाएगा, बट इसके साथ आपको अपने साथ पहले कनेक्ट करना पड़ेगा, अपनी वाइब्रेशन को रेज करना पड़ेगा, अपनी इंटेंशन डालनी पड़ेगी, तो किसी हद तक ये अपना आपकी रिस्पांसिबिलिटी बन जाती है। इसी तरह से किसी के पास भी बेसिकली जादू की छड़ी होती नहीं है, जादू की छड़ी हमारे अपने हाथ में होती है जो हम दूसरों में ढूंढ रहे होते हैं, सच्ची बात है। तो इसीलिए हम ऐसी चीजों का इस्तेमाल करते हैं कि जो हमें अवेयर करती है हमारी अपनी इनर सोर्स से कि हम कितने पावरफुल हैं। आप रीजन के लिए कैंडल को जला के देखें और एक्सपीरियंस करें, तो आप आहिस्ता आहिस्ता जो है वो कनेक्शन ढूंढ लेंगे इनके अंदर। और आपको ऐसे भी लगता है कि शबनम, जब हम इस रास्ते पे चल पड़ते हैं, जैसे हमने कैंडल्स करी या बाक थेरेपी ली या गाइडेंस के टूल्स लिए, धीरे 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 खुद पे खुद रास्ते खुलते जाते हैं, खुद रास्ते खुल जाते हैं और हम खुद अपने हीलर अपने आप बन जाते हैं। True, very true, हमें very किसी true. हीलर के पास जाने की जरूरत नहीं। ये बात मैं दर्शकों को कहना चाहूंगी कि हम बहुत ही ज्यादा पावरफुल हैं, और हम, हमारी जो बॉडी भी है, अगर आप सोचे जब हमारी हड्डी टूट जाती है तो डॉक्टर जब एक वो पट्टी बांधता ना, तो बॉडी खुद हील करती है। ऐसे ही हमारी बॉडी हमें खुद हील कर सकती है, ज्यादा भटकने की जरूरत नहीं है। बट यस, छोटे छोटे टूल्स होते हैं, छोटी छोटी चीजें होती हैं जो हमें नहीं पता होती, और जिनको पता होती है अगर हम उनके साथ कनेक्ट करें तो यू नो बेबी स्टेप्स लेके हम आगे बढ़ सकते हैं और हमारे रास्ते खुल सकते हैं। ऑफ कोर्स, सो इसीलिए कैंडल का जो टॉपिक हम आज लेके आए हैं, ये बताने के लिए कि इट्स वेरी फन एंड सिंपल। इवन जस्ट लाइटिंग के हम घर के अंदर हमने कैंडल जलाई है तो उससे घर की एनवायरनमेंट चेंज हो जाती है। ऑफ कोर्स, जब आप स्मेल कर रहे हो, जब आपकी वो स्मेल बार-बार आ रही है, तो वो कुछ ना कुछ तो कामिंग इफेक्ट तो लेके कुछ ना कुछ तो एक्टिवेट हो रहा है। अच्छा, आर दिस चक्र बैलेंस्ड आल्सो, कैसे ये कि कलर्स के साथ, जैसे हमारे चक्र होते हैं मोस्टली तो यहाँ पे रूट चक्र है, वहाँ पर रूट में फंसी है दुनिया, रूट चक्र में फंसी है, और सेक्रल है और सोलर प्लेक्सस है, उसके बाद हमारे हार्ट चक्र है, थ्रोट चक्र है, और हमारा जो है वो जैसे अगर मेडिटेट कर रहे हो, तो लेट्स से
आई फील समथिंग इन माई सोलर प्लेक्सस, या मेरे पेट में दर्द है, या इस वाले एरिया में मेरे को अनकंफर्टेबल हो रही हूँ, या मैं हार्ट में एंग्जाइटी है, तो कैंडल को लाइट करा, लाइट करेंगे और अपनी इंटेंशन है विद द सेम विद द कलर, जो हमारा कलर कलर चक्रा का कलर है, उसको लाइट करेंगे और इंटेंशन करेंगे कि ये मुझे एंग्जाइटी रिलीज करनी है, या मुझे अपना हार्ट चक्रा एक्टिवेट करना है, या मुझे ज्यादा बोलने की जरूरत है, मुझसे बोला नहीं जाता है, स्पीक अप या एक्सप्रेस करने में मुझे मुश्किल होती है, तो हम उस कलर की कैंडल को लाइट करके हम वो अचीव कर सकते हैं जो भी हमारा मकसद होता है. इतना सिंपल है, इतना सिंपल है, और एक ये फन भी है, और आप इतने कनेक्ट हो जाएंगे इसके साथ कि आप काइंड ऑफ प्ले अराउंड एंड एक्सपीरियंस. तो कुछ सेफ्टी टिप्स, सेफ्टी ये कि जब आप लाइट कैंडल करते हैं तो आप हमेशा सेफर एनवायरनमेंट में करें, देखें कि उसके पास कोई ऐसी चीज़ कैंडल जला के सोना जाए, जिस सोना जाए प्लीज. और क्या है कि आप उसको एक इवन आपको कैंडल लाइट करके आप उसकी फायर गेजिंग भी कर सकते हैं, जिससे आपकी इंट्यूशन कैंडल गेजिंग एक तरह की मेडिटेशन होती है. तो उस मेडिटेशन के जरिए आपका फोकस बढ़ता है, कैंडल जला के हम जैसे बिल्कुल ऐसे रखेंगे अपने आई लेवल पे रखेंगे और हम उस कैंडल को देखते रहेंगे, आईज ब्लिंक कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं आप आईज अपनी फॉर श्योर ब्लिंक कर सकते हैं, सिर्फ आपको फोकस करना है फ्लेम के ऊपर, जो वो आप सब बताते हो. यस, मैं उसको आपको सिखाती हूँ कि ऐसे करना है, तो उससे आपकी मेंटल बहुत ज्यादा चीजें हैं जो एक्टिवेट होती है, इंट्यूशन बिल्ड अप करता है, फोकस को इनहेंस करता है, बहुत सी चीजें जो हैं वो आपकी पावर्स को ये इनहेंस करता है. मतलब कि आप ग्रो कर सकते हो इमोशनली स्पिरिचुअली अगर आपने ग्रो करना है. तो अगर मैं अपने दर्शकों से ये बोलूंगी कि अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी प्रश्न हो, आप शबनम के साथ कनेक्ट कर सकते हो या मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हो, शैली कौर 604-720-9536, या आप देसी क्लोज लुक के साथ भी कनेक्ट कर सकते हो. देसी क्लोज लुक हैज़ अ फेसबुक पेज एज वेल, वहाँ पे भी आप हमारे साथ कनेक्ट कर सकते हो. मैं डेफिनेटली फ़ोन नंबर आपको दे दूंगी. शबनम एक बार आप अपना फ़ोन नंबर दोबारा से दे दो प्लीज़. थैंक यू शैली, मेरा नंबर है 604-377-4676, और अगर आपको कैंडल्स को ऑर्डर भी करना है तो आप मेरे जरिए कर सकते हैं. लास्ट क्वेश्चन शबनम, हमारे पास टाइम थोड़ा सा कम हो रहा है, बातें तो बहुत सारी हैं, पर ये एक्सपेंसिव है क्या? बहुत चीप है, आप कंपेयर कर सकते हैं इसकी प्राइसेस डॉलर स्टोर से. सो प्लीज अगर आप डॉलर स्टोर पे भी जाते हैं, इट्स नॉट बैड, पर अगर आप कंपेयर करेंगे क्वालिटी को आफ्टर यूजिंग, तो मैं कहूंगी कि ये इन्फ्यूज भी हैं और जो है कॉस्ट इफेक्टिव भी हैं. और जैसे आप कह रहे हैं आप कोई आप कंपनी को ऑर्डर करते हैं, तो फिर आप कोई जैसे क्लाइंट आया या मैं आई अपनी प्रॉब्लम लेके, आप मेरे साथ पूरा डायग्नोस करोगे और फिर वो आप उनको बता दोगे, और फिर वो कहाँ से ऑर्डर करना है वो इन्फ्यूज? नहीं, क्लाइंट ऑर्डर करेगा कि आप ऑर्डर करोगे? क्लाइंट खुद भी कर सकते हैं और मैं भी उनके लिए कर सकती हूँ. वेरी नाइस. तो आज के लिए बस इतना ही. आप देखते रहिए देसी क्लोज लुक, और शबनम के साथ हम एक बार और किसी नई थेरेपी के साथ आएंगे. मैं शबनम को थैंक यू बोलूंगी. शबनम थैंक यू सो मच, आज आई और फिर से बहुत ही खूबसूरत इंटरेस्टिंग फन टाइप. मेरा तो दिल कर रहा है कि मैं बस यहीं पे सारा लाइव करूं और आंखें बंद करके बैठ जाऊं. इमेजिन जब आप अपने घर में करना शुरू करेंगे तो कितना अच्छा भी लगेगा, और कितना आप उसको एंजॉय करेंगे. बिल्कुल, और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि आप धीरे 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 अगर आपके घर में आपके साथ कोई लड़ाई कर रहा है या कुछ कर रहा है, आप अपना कैंडल जला के साइड में बैठ जाए, किसी को पता भी नहीं चलेगा कि आप इतने खुश काम क्यों हैं. थैंक यू सो मच शबनम, एंड लुकिंग फॉरवर्ड टू हैविंग यू हियर अगेन नेक्स्ट टाइम. थैंक यू थैंक यू थैंक यू फॉर वॉचिंग देसी क्लोज लुक.